નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ આઠમો વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટર નો પાઠ પહેલો આ પાઠનું નામ છે પત્ર એવં ડાયરી આ પાઠના ગાલા સ્વાતિ પોતાના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો

हम तक कौन पहुंचता है पहुंचाता है पत्र कहाँ इकट्ठे होते हैं? हम जो पत्र लिखते हैं वह पत्र पेटी में डालते हैं, डाकिया उन्हें है, डाक कर ले जाते डाक डाकघर से उन पत्रों को पत्ते के अनुसार रेल द्वारा वहाँ के डाकघरों में भेजा जाता है वहाँ से फिर वे पत्र स्थानीय पत्ते के अनुसार डाकिया द्वारा हम तक पहुँचाए जाते हैं बीचो प्रश्न आजकल पत्र किस किस माध्यम से एक दूसरों तक पहुँचते हैं आजकल पत्र डाक कुरियर और ईमेल के माध्यम से एक दूसरों तक पहुंचते हैं। तीसरा तो प्रश्न क्षेत्र में आप रहते हैं वहाँ का पिन कोड क्या है मैं राजकोट में रहता हूँ वहाँ का पिन कोड तीन छून्य शून्य शून्य चार है चौथो तो प्रश्न छे आपके घर डाक देने कौन आता है हमारे घर डाक देने डाकिया या कुरियर वाला आता है ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર 2 છે ડાકીય વાલે નિમ્નિખિત પ્રશ્ન પૂછીએ પ્રશ્નો તેના જવાબો આપવાના છે વાતચીત પેલો પ્રશ્ન ડાકીય આપ સેવા પાંચ વર્ષ હો ગઈ હે બીજો પ્રશ્ન इस सेवा में आपको क्या सुविधाएं मिलती है डाकिया इस सेवा में हमें वेतन या अलावा मुक्त चिकित्सा सुविधा मिलती है हाईस्कूल तक दो बच्चों की फीस की रकम मिलती है उसके अलावा हमें साइकिल भी मिलती है नौकरी से अवकाश मिलने पर पेंशन मिलती है तीजो प्रश्न आपके साथ लोगों का व्यवहार कैसा है डाकिया कहता है लोग हमारे आने का इंतजार करते हमारे प्रति उनका व्यवहार बहुत अच्छा होता है कुरियल वाला से बातचीत पहला प्रश्न कुरियल वाले से। अंकल आपको अपना काम कैसा लगता है तो कुरियल वाला कहता है काम अच्छा है पर मेहनत बहुत है पत्रों और पार्सलों को उसी दिन पहुंचाना बड़ा कठिन काम है बारिश के दिनों में बहुत तकलीफ होती है बीचो प्रश्न क्या आप अपने काम से खुश है कुरियल वाला कहता है हाँ खुश हूँ मैं अपने काम को समाज सेवा मानता हूँ तीजो प्रश्न आपको क्या सुविधाएं मिलती है हमें आने जाने के लिए किराया मिलता है कंपनी की तरफ से रेल यात्रा और बस यात्रा के लिए पास मिलता है <coughs> त्यार पची प्रश्न नंबर त्रन संदेश व्यवहार के लिए चित्र देखिए और उसका वर्णन कीजिए विद्यार्थी मित्रों अः चित्र आप જોઈ અને તેમનું વર્ણન આપણે કરવાનું છે તો ચાલો વર્ણન કરીએ સંદેશ વ્યવહાર કબૂતરો દ્વારા પાત્રાચાર હોતા હૈ કામ સંદેશ વાહકો દ્વારા હોને લગા રાજા મહારાજાઓ કે જમાને મેદલ યા ઘોડ સવાર સંદેશાવાહક સંદેશ पहुंचाने का काम करते थे आधुनिक युग में डाकघर पत्राचार का दायित्व संभालता है पहले केवल पोस्ट कार्ड का अपना उपयोग किया जाता था फिर निजी पत्रों की गोपनीयता के लिए लिफाफे का उपयोग होने लगा फिर अंतरदेशीय पत्र का भी उपयोग शुरू हुआ उसके बाद मोबाइल और कंप्यूटर के जरिए ईमेल के माध्यम से भी संदेश भेजा भेजा सकता है चौथा प्रश्न सोचिए और लिखिए पहला प्रश्न अगर तुम्हें मोबाइल फोन पर अपने मित्र को इसे में संदेश भेजना है तो क्या लिखोगे मेरे प्यारे राम अंतर विद्यालय कबड्डी स्पर्धा में तुम्हारी टीम की विजेता होने की ढेर सारी शुभकामना आगे भी इस तरह प्रगति करते रहना पची बीचों प्रश्न छे तुमने इस बार छुट्टियों में क्या क्या किया अपने मित्र को कंप्यूटर पर ईमेल द्वारा बताना हो तो क्या लिखोगे तो चलो जो प्रेम कुंज स्टेशन रोड अहमदाबाद 20 नवंबर 2022 प्रिया अविनाश इस बार हमने छुट्टिया अहमदाबाद में ही बिताने का निर्णय किया था इसलिए मुझे उसका उचित ढंग से उपयोग करना था मैं नित्य प्रातः काल शाला जाता था वहाँ तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग भी योग का भी अभ्यास करता था दोपहर को भोजन के बाद कुछ समय दूरदर्शन देखता था उठकर में साइकिल पर बैठकर मैं कंप्यूटर क्लास में जाता था शाम को वहीं से हमारी दुकान पर जाता था और आठ बजे पिताजी के साथ घर लौटता था रात को दूरदर्शन देखता था और फिर सो जाता था छुट्टियां कब खत्म हो गई कुछ पता ही नहीं चला तुम्हारा मित्र आरिया सखिया ત્યાર પછી પાંચમો પ્રશ્ન છે નિર્દેશિત વિષય લીધીએ વિદ્યાર્થી જો તમે યાત્રા કરી યાત્રા અને પ્રવાસ કર્યો હોય તો તેનું વર્ણન તમારે તમારા મિત્ર પત્ર દ્વારા લખીને કહેવાનું છે તો ચાલો જોઈએ પત્ર ચૌદ ભાગવત સોસાયટી स्टेशन रोड को बाईस प्रिया मित्र रिया सप्रेम नमस्कार साथ सुबह की तुम्हारी पत्र मिला आज सुबह ही तुम्हारा पत्र मिला यह जानकर बहुत खुशी हुई कि तुम्हारी माताजी अब स्वस्थ हो गई है हम दस दिन पहले कश्मीर दर्शन के लिए गए थे दो दिन पहले ही वहाँ से लौटे लौटे है पहले हम नैनीताल गए थे उनके बारे में जैसा सुना था वैसा ही पाया उसकी परिक्रमा करने में सचमुच बड़ा मजा आया हम नैना देवी के दर्शन करने गए देवी की सुंदर मूर्ति ऐसी लगी, जैसे अभी बोल उठेगी फिर हम श्रीनगर गए सचमुच सुंदर नगर है हमने सारा नगर घूम कर देखा दलजिल की सुंदर का डल झील की सुंदरता ने हमारा मन मोह लिया उसमें हमने शिकारे में बैठकर जल विहार का आनंद लिया और मानस बल, जिले भी हमें बहुत अच्छी लगी श्रीनगर और पहल के बीच केसर की क्यारियों से आ रही खुशबू ने हमें मत मस्त कर दिया शालीमार और निशांत बाग में घूमते हुए हमें स्वर्ग का अनुभव हुआ मैंने वहाँ के कई स्थानों के फोटो लिए कुछ फोटो तुम्हें भेजता हूं तुम्हारा मित्र आर्य सखिया ત્યાર પછી બીજો પત્ર છે લખવાનો બીમારી કે કારણ અવકાશ કે લિયે કક્ષા શિક્ષક કો પત્ર લખીય 25 આશા સદન મહાત્મા ગાંધી માર્ગ રાજકોટ આદરણીય ગુરુવત કક્ષા 8 બ 28 11 2013 कल शाम मुझे जोर की ठंड लगकर बुखार आ गया था डॉक्टर को दिखाया उन्होंने बताया कि यह मलेरिया बुखार है और उसका कुछ दिन तक ठीक ढंग से उपचार करना होगा स्वस्थ होने में कम से कम एक सप्ताह तो लग ही जाएगा अत एवं आपसे प्रार्थना है कि मुझे एक सप्ताह का अवकाश प्रदान करें। इस बीच मेरी पढ़ाई को जो नुकसान होगा मैं स्वस्थ होते ही उसकी पूर्ति कर लूंगा आपका आज्ञाकारी शिष्य महिपाल

सभी ने निवेदन है कि हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में साहित्य की पुस्तकों की भरमार है इस पुस्तकों में कविता कहानी और उपन्यास आदि रचनाए है परंतु विज्ञान से संबंधित पुस्तकें नहीं है वैज्ञानिकों की जीवनी संबंधित पुस्तक तो एक भी नहीं है ऐसे पुस्तकें पढ़ने से बहुत प्रेरणा मिलती है वैज्ञानिक के अनुभव विज्ञान के प्रति रुचि जगाते हैं। पुस्तकालय में उनका अभाव बहुत खटकता है आशा है आप इस अभाव की पूर्ति पर ध्यान देंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य प्रश्न नंबर छे डायरी के रूप में लिखिए किसी एक पूरे दिन के अपने अनुभव का विवरण कल सोलह अक्टूबर थी नवरात्रि का पहला दिन एक तरफ मन में उमंग और दूसरी तरफ चिंता थी उमंग इस बात की थी कि रास खेलने, देखने खेलने को मिलेगा और चिंता इस बात की थी कि कुछ ही दिनों में प्रथम सत्र की परीक्षाएं होने वाली है पहला प्रश्न पत्र अंग्रेजी का था पता नहीं इस विषय के प्रति मुझे क्यों अरुचि है थोड़ी तैयारी की थी पर बहुत काम बाकी था अब दांडिया के साथ साथ परीक्षाओं की तैयारी भी करनी थी वार्षिकोत्सव में सर्वश्रेष्ठ वक्ता का पुरस्कार मिलने का आपका अनुभव हमारे विद्यालय का इस वर्ष का वार्षिकोत्सव मेरे लिए एक सुनहरी यादगार घटना बन गया है उत्सव में वक्तृत्व स्पर्धा का भी आयोजन था विषय था विज्ञान शाप या वरदान स्पर्धा का अंतिम वक्ता में था लेकिन मुझे पहला पुरस्कार मिला मित्र उस समय सचमुच उस समय मेरी वाणी पर सरस्वती विराजमान हो गई थी शाम को पिताजी घर लौटे तो बहुत खुश थे उन्होंने अदालत में प्रतिवादी के वकील को अपनी दलीलों से परास्त कर दिया था

मेले में जाने के लिए बीस रूपए दिए थे अब इतने सी रकम से क्या मेले का आनंद लिया जा सकता है मैं मेले में जाने के लिए निकल ही रहा था कि मेरे मामा जी आ गए वे बोले मेला देखा तो मुझे भी बरसों हो गए चलो मैं भी मेले का आनंद लेने चलता हूँ मैं मामा जी के साथ मेले में पहुँचा मेले में हमने खूब आनंद लिया समोसे खाए लस्सी पी गुलाब जामुन का स्वाद लिया फोटो खिंचाइए નિશાને બાજી મેનામ જીતા હાથી પ્રશ્ન નંબર સાત છે નીચે દઈએ ગઈ ડાયરી કે અંશકા માતૃભાષા મેં અનુવાદ કી છે વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં જે ફકરો આપેલો છે તેનો આપણે ગુજરાતી ભાષાંતર કરવાનું છે આજ તારીખ દસ ઓગસ્ટ રાત્રે ઊંઘ આવતી ન હતી આનંદનો પાર ન હતો ક્યારે સવાર પડે તેની રાહ જોતો હતો શાળામાંથી પર્યટનમાં જવાના આનંદની કલ્પના કરતા કરતા મને ઊંઘ આવી ગઈ વહેલી સવારે ચાર વાગ્યે આલારામ માંગ્યો અને મમ્મી નો અવાજ સંભળાયો રાકેશ ઊઠ ચાર વાગી ગયા રાકેશ ઊઠ ચાર વાગી ગયા હું આનંદ અને ઉત્સાહથી ઉઠ્યો મનમાં ડર પણ કે ગુરુજી ધમકાવે નહીં સ્નાન વગેરે પતાવીને શાળાએ પહોંચ્યું પ્રશ્ન નંબર આવી છે પ્રશાસકીય શબ્દો કે આધાર પર વાક્ય બનાવી પેલો શબ્દ છે અધિક્ષક તો તેનું વાક્ય બનાવ્યું છે શર્માજી કઈ વર્ષો રેડિયો કે સમાચાર વિભાગ કે કોઈ તૈયારી નહીં વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ આઠમો વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટર નો પાઠ પહેલો પત્ર ડાયરી આ પાઠના ગાલા સાથે જવાબો પૂરા કરીએ છીએ આગળના પાઠના ગલા સાથે પોતાના પ્રશ્નો અને જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ બે ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો